यजीद यजीर मारिक इस्लाम का वह बदतरीन शख्स है जिसके हाथ अहल बैत के खून से रंगे हैं इसकी सिया शख्सियत और कारनामे इसे फिराउन नमरूद और कारून के साथ में खड़ा कर देते हैं जिसका अंजाम आखरत में इबरतनाक और भयानक होगा जिसने मदीना मनवरा में फसाद बर्पा किया खाना काबा को नजर आदश किया और सैकड़ों साहब को अपनी बैया तोड़ने की वजह से शहीद करवाया लेकिन इसका सियातरी कारनामा हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह और अहल रसूल सल्लाम को शहीद करना है यजीद यजीद का पूरा नाम यजीद बिन मुआविया था जिसकी विलादत 50 हिजरी यानी सन छह सौ पैतालीस ईस्वी में हजरत ऊस्मान गनी रजील्लाह के दौर खिलाफत में हुई जब सन साठ हिजरी में हजरत मुआविया बिन अबू ने सफिया हजरत अली रजी अल्लाह रजियाल्ला से बगावत करके शाम में बनी उमैयाकूमत की बुनियाद रखी तो इस वक्त यजीद नौजवान था लिहाजा हजरत मुआविया यजीद मलोन को अपने बाद हकम बनाने की कोशिश में लग गए। गई फिलसुल्ह हसन के बाद तब पूरी हुकूमत मुआविया इबिन अबू सफियान के हाथों आई तो इन्होंने शाम आराक मिसर और हरम में अपनी हमायतियों के जरिए खुतबों में यजीद का नाम लेने का हुक्म दिया तलवारों के जोर और दिनारों की थैलियों के जरिए सलारों को भी यजीद का हमती बनाया गया इमाम के साथ किए जाने वाले शरात को तोड़ दिया गया सनसाट हिजरी में नबी करीम सलम की पेशन गोई के मुताबिक तख्त नशीन होता है और तारीख इस्लाम का एक सयाब खुल जाता है कुछ असहा रसूल यजीद की बैयत से सरी तौर पर इनकार कर देते हैं जिनमें उस वक्त के इमाम हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तहा भी शामिल है इसी जुर्म में हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तहा और अहल बैत को करबरा में शहीद कर दिया जाता है यजीद की ज़ाती जिंदगी को मारखीन ने फहाशी बुराई ख़बासत और सरकशी से भरा हुआ लिखा है इमाम तिब्री ने नकल किया रजियाल्ला कि और असहाब की एक जमात ने जब यजीज के और उसके दरबार पहुँचे एक सर का लिहाजा हजरत अब्दुल्ला बिन हंजला रजियाल्ला कहते हैं की खुदा की कसम हम यजीज के दरबार से इस हाल में बाहर निकले की हमें आसमान से पत्थर बरसने का खौफ था वो एक बेदिन शराबी जना करने वाला और कुत्तों से खेलने वाला इंसान था फिरउन की मसल थी शहादत रजी अल्लाह के बाद मदीना वालों ने इसकी बैयत तोड़ी तो इसने शामिल लश्कर को मदीना मनवरा भेजा इन तीन दिनों में सिपाहियों ने मदी वालों पर बहुत ओतम किया सहाबा इकराम को कत्ल किया गया लोगों के माल लूटे गए औरतों के साथ जिनाह किया गया और मस्जिद नबी में अपने घोड़े बांधे गए फिर तिरसठ हिजरी के आखिर में जब हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह तन ने मक्का में अपनी आमारत कायम कर ली तो यजीद के हुक्म से शामी फौज ने मक्का मुकरमा में चढ़ाई कर दी तो हरम में मजनी के फेंकी जिसे काबा में आब लग गई बैतुल्ला की एक दवार भी शहीद हुई यजीद की मौत के के अलग अलग कौल और रवायतें मिलती हैं जिनमें सबसे मशहूर कॉल ये हैजरत हुआ के वाक़े के बाद जब यजीद अपने जश्न और तकबर में मस्त था उस वक्त इसने मक्का पर हमला करने का हुक्म जारी किया ये सन चौंसठ हिजरी रब अव्वल का महीना था चंद ही दिनों में वो एक मोजी बीमारी में मुतला हो गया इसके पेट में खतरनाक दर्द तो उठा जिससे इसकी आंखें सड़ने लगी और इनमें कीड़े पैदा होने लगे दिमाग के बड़े बड़े तबीबों को बुलाया गया लेकिन वो इस बीमारी से यजीद को शफायाब करने में नाकाम हुए क्योंकि ये अल्लाह तरफ से कहर था जो इसे कब्र तक ले जाने वाला था आंतों के सरने की वजह से वो बिस्तर पर मछली की तरह तड़फने लगा और अपने बिस्तर पर पाओ मारने लगा वो तकलीफ की शिद्दत से जब चीखे मारता तो खंजीर की तरह आवाज निकलती अगर पानी पीता तो हलक में जाकर छुरी चलने जैसी तकलीफ महसूस करता ना पीता तो सीने में आग लग जाने वाली जलन महसूस करता तारीख की किताबों के मुताबिक पंद्रह रबी अव्वल के दिन इसी हालत में तड़पते हुए वो असले जहन्नम हुआ जब इसके दरबारी इसके करीब गए तो यजीद की लाश से भयानक बदबू आने लगी जिससे लोग दूर भागने लगे